वैक्यूम क्लीनर है ना, ओ माय गॉड, इट इज वन ऑफ द मोस्ट पोर्टेबल एंड पावरफुल। सिर्फ आवाज सुनिए आप इसका, क्रेजी। और एक बात बताऊं, कार में तो ये हमेशा होना चाहिए। कुछ भी गिर गया, मट्टी मिट्टी गिर गई, वैक्यूम कीजिए। ऑफिस में कीबोर्ड वगैरह साफ करना है, घर पे सोफा वगैरह, विंडोज वगैरह क्लीन करना है, सब जगह पे कहीं पे भी जाइए, दिस इज गोइंग टू बी वेरी यूजफुल। यूएसबी टाइप सी से चार्ज होता है। दिस इज डेफिनेटली वन ऑफ द मोस्ट पोर्टेबल एंड बहुत ज्यादा पावरफुल। लिमिटेड स्टॉक, गो एंड बाय राइट नाउ। अमेजॉन पे यह सेम प्रोडक्ट 999 का है, मगर अगर आप मेरे दिए हुई लिंक से खरीदेंगे तो आपको यह सेम प्रोडक्ट अमेजॉन पे आपको 370 रुपए का पड़ेगा, जिसे आप पसंद ना आने पे वापस भी कर सकते हो। जल्द ही ऑर्डर करें। ऑर्डर करने के लिए कमेंट में जाके पहले कमेंट पे क्लिक कर दे।